اب
بظاہر نظر بھی آتا ہے کہ مسکین کی حالت تو فقیر سے زیادہ بدتر ہوتی ہے، مسکین کی حالت فقیر سے زیادہ کمزور ہوتی ہے، لیکن قرآن کریم نے فقیر کا تذکرہ پہلے کیا، مساکین کا بات نہیں کیا، بنیادی طور پر اگر دیکھا جائے تو فقیر وہ شخص ہے کہ فقر اور غربت کی وجہ سے وہ کسی کے سامنے دست سوال دراز نہیں کرتا، اور مسکین اپنی مسکنت کی وجہ سے دوسرے کے سامنے سوال جو ہے وہ دست سوال دراز کر دیتا ہے۔ تو اس سے یہ پتا چلا کہ جو لوگ گھروں میں ہیں، بازاروں میں ہیں، سفید پوش ہیں، سے آپ واقف ہیں، تو ان کو ماننے کے بغیر ان کے ساتھ اس نے شروع کرنا، ماننے کے بغیر دس کے سوال دراز ہونے سے پہلے ان کے ساتھ اس نے شروع کرنا اور ان کی ضروریات کو پورا کرنا۔ اسی طرح مساکین ہیں وہ لوگ، آپ اپنے علاقے کے فقیر اور مسکین اگر آپ کے بہن بھائی ہیں تو آپ کو کیوں بتا دے سکتے، لیکن ان کو یہ بتانے کی ضرورت نہیں ہے کہ ہم آپ کو سکھا دیں۔ فقیر اور مسکین آپ کے رشتے دار ہیں تو آپ ان کو بھی سکھا دے سکتے، لیکن یاد رکھیں کہ زکات اصول اور فروغ کو نہیں دی جا سکتی۔ اصول اور فروغ کا مطلب یہ ہے کہ اپنی اولاد، اپنی اولاد کی آگے اولاد ہوتے ہوتے ان کو زکات نہیں دے سکتے اگرچہ وہ فقیر ہو، اس لیے کہ یہ آپ کی پرورش میں ہے، آپ کے ذمہ ہے کہ اتنی عید کی کفالت کرتے۔ اسی طرح باپ کو آپ زکات نہیں دے سکتے، دادے کو زکات نہیں دے سکتے، اس لیے کہ آپ کے ذمہ ہے کرنا۔ تو لہذا اصول و فروع کو زکات تو نہیں دی جائے گی، لیکن اس کے علاوہ باقی جتنے بھی رشتے ہیں ان میں اگر فقر اور مسکنت پائی جاتی ہے تو آپ کو زکات دے سکتے۔ اسی طرح آپ زکات مسافر کو بھی دے سکتے، مسافر اگرچہ اپنے ملک کے اندر وہ صاحب جائیداد آدمی ہو، اس کے پاس اسباب ہو، لیکن سفر کے اندر فقر آ گیا، سفر کے اندر کسی طرح کا اختیار پیدا ہو گیا تو ہمیشہ اس کا دے سکتے۔ اسی طرح اللہ کے راستے کے اندر خیر کے کاموں میں اور ان میں زیادہ یہ یاد رکھنا کہ زکات کے اندر زکات کے ساتھ راستہ بنانا، زکات کے ساتھ مسجد بنانا، زکات کے ساتھ کنواں بنانا، یہ دوسری، اس لیے کہ زکات بنیادی طور پر پہلے کسی کو آپ مالک بنائیں گے، جس کو آپ زکات دے رہے ہیں مالک بنائیں گے کہ تمہیں دیتا ہوں، تو کنواں کسی کو مالک نہیں بنا۔ ہاں اگر کسی کے پاس زکات کے پیسے بڑے آ جائیں تو وہ اپنے طور پر آپ اس کو ملکیت ہو گئی ہے، وہ کنواں بناتا تو بناتا ہے، لیکن جو زکات دینے والا ہے وہ اسے کو نہیں بنا سکتا، اور وہ اس سے مسجد نہیں بنا سکتا، وہ اس سے مسجد کی ضروریات کو نہیں پورا کر سکتا۔ لہذا زکات کے اس باب میں جہاں آپ مساکین کو، فقراء کو، مسافرین کو اور جتنے بھی زکات کے مصارف ہیں ان پہ خرچ کرتے ہیں، وہاں فی سبیل اللہ میں، انفاق میں، مدارس اسلامیہ، بر صغیر میں، جن کا ٹوٹلی انحصار لوگوں کی ویلفیئر پہ، سرداد پہ، عطیات پہ اور زکات پہ،
जो मेरे दोस्त अहबाब दुनिया के कोने कोने में किसी जगह सुन रहे हैं, उसे बुला दीजिए कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इस दीन के प्याम के लिए असबाब की दुनिया में मदरसे को बुनियाद बनाया, असबाब की दुनिया में मदरसे को बुनियाद बनाया। यही वजह है कि सबसे पहला मदरसा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने असहाबुस सुफा की सूरत में कायम किया, और आप रहमत दुआलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस मदरसे के मुंतजिम आमद थे। आप पूरी दुनिया के अंदर आप जो दीन की एहया और दीन की बका का जो तसलसल नजर आ रहा है, आज पूरी दुनिया के अंदर मसाजिद और दीनी अखलाक और अखबार कहीं नजर आ रहे हैं, उसके पीछे आपको बहुत अच्छा नजर आए। अगर मैं ये कहूं कि आप किसी भी मरहले में किसी जगह पर कोई दीनी काम होता हुआ देखेंगे तो उसके पीछे जब तहकीक करेंगे तो जरूर कहीं मदरसा और मौलवी होता है। लिहाजा हमें कोशिश करनी चाहिए कि हम जब ज़कात दें, सदकात और अतियात दें, तो जिस जिस कोने में दुनिया के बैठे हुए हैं वहां जो करीब तरीन इदारे हैं उनको एक हिस्सा उनके लिए मुख्तस कर दें। एक फकीर वो है कि जो ज़कात दे रहा है, लेकिन बाल फकीर ऐसे हैं कि ज़कात भी देते हैं लेकर जस भी नहीं। हज़रत हसन बसरी रहमतुल्लाह तआला के पास एक शख्स आया, आकर कहने लगा, हज़रत मैंने कुछ ज़कात देनी थी, बड़ी तलाश की, तो मैंने बगदाद में सबसे मफलूक हाल आदमी आपने इससे क्या गुजरा कोई, तो मैंने वो थैली उसके हवाले की, तो मैं उसके पीछे पीछे चल पड़ा कि ये करेगा क्या। तो कहने लगे मैं उसके पीछे गया तो देखा वो जाते जाते गलियों से घूमता घूमता एक जुआ खाने लगा, और वहां जाकर उस रकम से जुआ लग गया और वह रकम हार कर तो वापस उसी तरह हो गया। तो मुझे बड़ा सब शकी कि मैंने कितनी तलाश के बाद, तो उन्होंने कहा अच्छा ये एक दिरहम है, दीनार है, ये ले जाओ, जो कोई भी तुम्हें नजर आए उसको दे। तो ये देखा कि और थोड़े आगे चले तो देखा एक बड़ा ठीक ठाक आदमी स्वयं पोष आदमी, अब ये सोचा कि ये दिरहम उसको दो तो ये नाराज होगा, नहीं दो तो मुझको शहर का हुक्म है वो नाराज हो। मैंने कहा क्या ज्यादा बेइज्जती करेगा, तो मैंने सलाम किया, जवाब दिया, तो मैंने कहा जी कि ये तेरा मैं आपको देना चाहता, उसने लिया, मुस्कुराया, जय बैठा चल पड़ा। तो कहने लगे मैं भी इसके पीछे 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 चल पड़ा। तो जब ये थोड़ा फासला रखकर शहर से बाहर हुआ तो उसने अपनी चादर से कोई चीज निकाली और बाहर फेंक, मैंने लाई क्या काला फेंका तो देखा कि एक मुर्दार मुर्गी है। अब मैंने उसको जाके पकड़ लिया, मैंने कहा क्या मामला है, उसने कहा बाबा तुम्हें ये दे दिया था वापस तो जाओ छुट्टी करो। उसने कहा नहीं नहीं ऐसा मसला नहीं है, मैं एक बड़े बदमसे में हूं, मैं पूछना चाहता हूं कि मसला क्या है।
उसने कहा कि मैं बड़ा ताजर आदमी हूं और इस इलाके का बड़ा ठीक ठाक आदमी हूं, मुझे नुकसान हो गया था और इतना नुकसान हुआ कि मेरे घर में फाके शुरू हो गए। अब 3 दिन से मेरे घर में फाके थे और मैं किसी के सामने हाथ भी नहीं फैला सकता। तो अब मैंने यही सोचा कि आज क्या करूंगा, मेरे इत्तेफाक से रास्ते में एक बड़ी हुई मुर्गी मिली, तो मैंने कहा कि चलो मैं आज अपने बच्चों को यही खिलाता हूं, तो मेरे पास कुछ नहीं। तो तूने दिलम दे दिया, तो मैंने कहा अल्हम्दुलिल्लाह मैं जाकर चूका कर गया। अब इसके आंसू नहीं थम रहे, रो रहा है, अपनी तरफ से उसे और इमदाद की, फिर वापस आया। जिसको मैं तलाश किया वो जवानी और जिसके लिए आपने कहा उससे ज्यादा जरूरतमंद कोई शहर का बंदा नहीं है। तो फरमाने लगे भाई असल में दो चीजें होती हैं, एक नीयत भी होती है, दूसरा माल भी होता है। अगर तुम्हारा अपना माल पाकीज़ा होगा तो पाकीज़ा जगह पे खर्च होगा, और माल ही ऐसे हो तो फिर वो जगह भी ऐसी हो। इसलिए मेरी गुजारिश होगी कि एक तरफ तो एक फकीर है उसको दे, वो तो ठीक है, लेकिन एक तरफ वो तालिबे इल्म है कि जिसको आप ज़कात के पैसे, सदक़ात के पैसे देते हैं और उससे वो सुबह से लेकर रात 10 बजे तक कुरान पढ़ रहा होता है। अब आप उसकी जिंदगी में ईंधन बने, ज़कात की अदायगी तो अपनी जगह पर हो गई, उसकी जो नेकी का हक है वो भी आपके हिस्से में आना शुरू हो गया, वो भी आपके हिस्से में आना शुरू हो गया। इमाम तबरी रहमहुल्लाह ताला अपने तालिबे इल्मी के जमाने की बात करते हैं कि मैं एक जगह पर एक शेख से तालीम हासिल कर रहा था, तो मैंने जो उस वक्त तो मदरसेदार इस पर थी, तो मैं तो जो थोड़ा बहुत अपने साथ दूध माला दूध लेके आया था वो खत्म हो गया 6 मिनट के, तो मैंने वापसी का इरादा किया तो उनके पड़ोस में एक योगी रहता था, उसने देखा कि मैं अपना बिजनेस सामान ले बैठता हूं। पूछा बेटा किधर जा रहे हो, क्या मसला है? मैंने कहा मैं आ रहा था शहर से कुरान सीखने के लिए, उर्दू में कुरान के लिए, तो मेरे पास पैसे कम हो गए, अब जाऊंगा कि मजदूरी करूंगा फिर कुछ हो पाऊंगा। उसने कहा छोड़ो यार, मैं बिल्कुल रिस्क के हालात उठाता और अपने रिस्क के हालात से तेरे जितने अपराध हैं तो जितना अरसा यहां पे रहता है मैं तेरी खा कर तू नहीं जाए और यहां तालीम जाए। तो मैंने कहा भी आता है तब से इंदाद आ गई, मैंने तालीम जारी रखी, जो अरसा था पूरा किया, उसके बाद मैं चला गया, उसको शुक्रिया अदा किया। तो एक अरसा गुजरने के बाद मैं हरम में हूं, दवा कर रहा हूं, तो देखा कि वही शख्स बैतुल्लाह का दवा कर, मुझे हैरत थी कि आप बताया ये बंदा तो मुसलमान की तरह ये बैतुल्लाह में कैसे पहुंच गया। तो मेरे लिए ये बड़ा ताज्जुब था कि बैतुल्लाह में किस तरह तबाह मुकम्मल हुआ। तो मैंने उसे पकड़ा, उसे सलाम किया, मुझे पहचान नहीं रहा था, मैंने कहा मुझे
पहचान है, कहा याद नहीं पड़ रहा, कहा कि आपको मेरे पक्ष है, आप मेरे वो पक्ष है कि जब जमाने कारगिल में बैठा तो आपने मेरी कफारत की। वो उसे जब याद आया तो मुझे सीने के साथ चिपका कर रोना शुरू हो गया, मेरी परेशानी पे बोसे देने लगा, दुआएं देने लगा। मैंने कहा मोहसिन आप है, मेहरबानी आप है। उसने कहा कि मोहसिन तुम हो मेरे, मोहसिन तुम हो। मैंने कहा जी मैं मोहसिन कैसे करूं? कहने लगे तेरी उस छोटी सी खिदमत की वजह से मेरे अल्लाह ने मुझको इस्लाम वाली, हिदायत वाली, ईमान वाली नेमत अता की, उस खिदमत की वजह से। काजी वो कैसे? काजी जिन आप गए तो उसी दिन मुझे रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज्यारत नसीब हुई और फरमाया कि मेरे रब ने मुझ पर तेरे सारे तो तू मेरे मेहमान का एहतराम करता है तो फिर मेरे दीन का एहतराम क्यों नहीं करता? तूने मेरे दीन के मेहमान का एहतराम किया, कुरान की तालिब इल्म का एहतराम किया, तू उस दीन का एहतराम क्यों नहीं करता? बस फिर क्या था कि मेरी दिल की दुनिया बदल गई और मैं कुफर से ईमान की दौलत की तरफ लौट आया और आज मुसलमान। आज अगर मैं ये कहूं कि हमारे मदारिस हमारे ईमान की बका और बचाव का जरिया है, इसमें कोई मुबारक नहीं। अपनी जात के लिए, अपने पेट के लिए दुनिया लगी हुई कर अल्लाह के हुजूर हम ये कह सकेंगे कि रब्बुल आलमीन और कोई बड़ा कुछ लोग तेरे दीन के खादिम थे, हम उनके खादिम बन गए थे, तो शायद यही हमारे लिए निजात का जरिया बन जाए। अल्लाह वहदहू ला शरीक इस बारीकी को समझने की तौफीक अता फरमाए। इंशाअल्लाह मज़ीद